मेरे घर में घुस आई हो? हैं? चलो निकलो बाहर। अब रो रही हो, बंद हो गई हो कमरे के अंदर। मैं अंदर आई कैसे भगवान? तुम गेट वेट सब बंद है, तुम आ कहाँ से गई हो? अब बंद हो गई हो तो रो रही हो? है रुको, अभी खोल रहे गेट, जाओ तुम बाहर, ठीक।